हे गाइस, वेलकम बैक टू द चैनल गर्विडा टेक। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Xiaomi Mi 11 Lite के स्पेसिफिकेशन, फीचर्स और लॉन्च डेट बाहर निकल के आई वो बताऊंगा। और दोस्तों, आगे आप वीडियो देखते जाइए, एक और स्पेशल चीज़ मैं आपको इस फ़ोन के बारे में बताऊंगा। सो गाइस, लेट्स डू समथिंग टेक्निकल। और दोस्तों, कुछ दिन पहले Xiaomi ने एक ट्वीट किया था और उसके ज़रिए ये पता चला कि इसकी लॉन्च डेट क्या है। वो आप वीडियो आगे देखते जाए, आगे मैं आपको इसकी लॉन्च बता दूंगा। दोस्तों, इसमें आपको 6.55 इंच का FHD प्लस अमोल्ड डिस्प्ले देखने को मिल जाता है, जिसके साथ आपको प्रोसेसर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 732G देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, अरे हम इसके बैक कैमरा की बात करें, आपको ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जो कि है 64 MP, 8 MP और 5 MP का। और दोस्तों, फ्रंट में आपको इसके 16 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, इसमें आपको 4250 mAh की बैटरी देखने को मिल जाएगी 33 वाट फास्ट चार्जिंग के साथ। और दोस्तों, इसकी रैम आपको 6 GB देखने को मिल जाएगी। और दोस्तों, ये फ़ोन 64 GB प्लस 128 GB कॉम्बिनेशन में आपको मिलेगा। और दोस्तों, अब वो स्पेशल चीज़ मैं आपको इस फ़ोन के बारे में बताता हूँ। दोस्तों, ये फ़ोन में आपको इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर या बैक में फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं मिलेगा, आपको साइड में इसके फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। और दोस्तों, Xiaomi ने जो ट्वीट किया था उसके ज़रिए ये पता चलता है कि ये जो फ़ोन है इंडिया में बहुत ही जल्द लॉन्च हो जाएगा। कोई भी अभी स्पेसिफिक डेट नहीं निकली है, बस यही ट्वीट से पता चला है कि बहुत जल्दी ये फ़ोन लॉन्च हो जाएगा। फिलहाल दोस्तों, वीडियो में इतना ही। गिव इट अ बिग थम्स अप। और दोस्तों, आगे और भी कुछ अपडेट निकल के आएगा इस फ़ोन के बारे में, वो भी मैं आपको बता दूंगा। और दोस्तों, जब आप सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करते हैं, बगल में नोटिफिकेशन बार पे क्लिक कर लिया करिए, ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।